हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग। आज आप लोगों के लिए मैं ले आया हूँ एक रिमोट कंट्रोल ट्रक। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक मिलिट्री ट्रक है और यहाँ पे एक जीप है। ये जो ग्रीन कलर का जीप देख रहे हैं आप लोगों ने, वो रिमोट कंट्रोल जीप है, वो ऑफरोडिंग जीप है। तो इस जीप में फंक्शन क्या क्या है सब कुछ आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये जो जीप है उसको अनबॉक्सिंग करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। आप लोग बिना स्किप करके वीडियो के एंड तक बने रहे। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि ऐसा रिलेटेड वीडियो आप लोगों को इस चैनल में मिलता रहेगा। तो मैं अभी इन दोनों का अनबॉक्सिंग करके दोनों को चला के आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो आप लोग बिना स्किप करके वीडियो के एंड तक बने रहे।